हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं इरफान। आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके ही चैनल सेहत राहत में। तो दोस्तों, अगर आपको काली खांसी हो गई है या कुकुर खांसी हो गई या किसी भी तरह का खांसी आपको हो गई है, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं बहुत ही आसान घरेलू नुस्खे, जिसकी मदद से अपनी काली खांसी या कुकुर खांसी या कोई किसी भी तरह की खांसी को बहुत ही आसानी से आप तुरंत ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखते रहें, क्योंकि मैं आपको बहुत सारे घरेलू नुस्खे बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ वीडियो के नीचे आपको लाल कलर का बटन नजर आ रहा होगा, इसे आपको ऐसा सिंपली क्लिक करना है। अब बगल में घंटे के बटन को क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मैसेज आप तक पहुंच जाए और मेरी कोई वीडियो आपको मिस ना हो। तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, ये फ्री होता है बिल्कुल, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो आइए देखते हैं कि आखिर वो कौन से घरेलू नुस्खे हैं जिसकी मदद से अपने खांसी को तुरंत गायब कर पाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले जो इसमें नुस्खा है, अदरक का रस और शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लेने से काली खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। तो अदरक का रस लेना, उसमें शहद मिलाकर आपको 2 से 3 बार दिन में आपको खाना है और इससे आपकी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगला जो घरेलू नुस्खा है, आग पर तवा रख कर 2 लौंग भूनें, फिर उस लौंग को पीस कर शहद मिलाकर चाटने से काली खांसी तेजी से शांत हो जाती है। दोस्तों, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लौंग को तवे पर भूनकर उस लौंग को आपको पीसकर शहद में मिलाकर चाटना है, ठीक है। अगला है, इसी प्रकार शहद और काली मिर्च मिलाकर लेने से भी सभी प्रकार की खांसी ठीक हो जाती है। तो आपको करना क्या है, अगर काली खांसी नहीं है, कोई भी किसी भी तरह की खांसी आपको हो रही है, तो आपको शहद और काली मिर्च मिलाकर आपको सुबह और शाम लेना है। इससे आपकी प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगला जो इसमें घरेलू नुस्खा है, काली खांसी को जड़ से खत्म करने के लिए कच्ची मूली, ठीक है, कच्ची मूली का 60 ग्राम रस और 60 ग्राम रस गन्ने का सेवन करना है। इस उपाय को नियमित कुछ दिन तक करना है आपको, 4 से 5 दिन तक इसको लगातार करना है। इससे आपकी खांसी तुरंत गायब हो जाएगी। दोस्तों, इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, अगला जो इसमें घरेलू नुस्खा है, घरेलू उपाय है, लहसुन। काली खांसी हो जाने पर लहसुन के रस की 4 से 5 बूंदे और शहद की 5 बूंदे एक कप पानी मिलाकर दिन में 3 से 4 बार आप पिएं। ऐसा करने से आपको काली खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। वहीं लहसुन के तेल से मालिश करने से भी काली खांसी यानी कुकुर खांसी में आराम मिलता है। आप लहसुन के तेल से अपने सीने पर मालिश भी कर सकते हैं, इससे भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। नहीं तो आप लहसुन की 5 बूंदे और शहद की 5 बूंदे 1 कप पानी में मिलाकर दिन में 3 से 4 बार पी सकते हैं, ठीक है। इससे भी आपकी काली खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगला जो इसमें घरेलू उपाय है, काली खांसी होने पर बच्चों को बिस्तर पर सुलाने से पहले उनकी छाती और कमर पर कपूर को हल्के गर्म नारियल के तेल में मिलाकर मालिश करने से काली खांसी का असर कम हो जाता है। तो अगर किसी बच्चे का काली खांसी हो गई है, तो आपको करना क्या है, उसके सोने से पहले उसकी छाती पर और कमर पर कपूर को हल्का गर्म नारियल के तेल में आपको डालकर उसे मालिश करना है। इससे उसकी काली खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगला और जो आखिरी जो इसमें घरेलू नुस्खा है, वो है तुलसी के पत्तों के 3 ग्राम रस में शहद मिलाकर चाटने से काली खांसी में आपको बहुत ही अधिक लाभ होगा। दोस्तों, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने इसमें आपको बहुत सारे घरेलू नुस्खे बताए हैं, इसकी मदद से अपनी काली खांसी को बहुत ही आसानी से ठीक कर पाएंगे। दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी और ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ताकि मुझे ये पता चले मेरी बनाई वीडियो आपको पसंद आ रही है और मैं आपके लिए इसी तरह के हेल्पफुल इंटरेस्टिंग वीडियो मैं हर रोज़ बनाता रहूं। और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि उनके साथ भी कभी ऐसी परेशानी आती है, कभी ऐसी प्रॉब्लम आती है, तो वो इसका इलाज घर पर खुद से कर पाएँ। और ये वीडियो कैसा लगा, नीचे कमेंट करके आप मुझे बता भी सकते हैं। और अगर आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी बीमारी है, तो नीचे आप कमेंट में लिख दें, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि हर वीडियो मिलते रहे आपको। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।